सो गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल अगेन। और भाई बहुत टाइम बाद आया हूँ, उसके लिए सॉरी। और लेकिन बहुत टाइम बाद आया हूँ तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। और अभी जा रहे हैं हम सुपर बाइक की राइड पे, और वहाँ पर दिखाऊंगा आपको कौन कौन सी सुपर बाइक्स है। भाई बने रहना वीडियो में, बहुत मज़ा आने वाला है। इतने टाइम बाद आया हूँ तो आपके लिए पक्का कुछ स्पेशल तो लेके आया हूँ। और अभी जिस बाइक पे हम जा रहे हैं वो भी मैं दिखाता हूँ। मिलते हैं आगे राइड पे। तो भाई फ़िलहाल तो मैं आ चुका हूँ, क्या कहते हैं, मेरे साथ मेरे एक बड़े भाई भी जा रहे हैं। और क्या आपको आवाज़ आ रही होगी पीछे से डॉग की भौंकने की। तो भाई वो मुझे, भाई तो अभी अंदर है और डॉग खुला हुआ है। और भाई मैं अभी अंदर गया ना, भाई वाकई में अभी मुझे ना फाड़ के रख देता ढंग से। वो तो अच्छा हुआ कि मैंने देख लिया और मैं वापस बाहर आ गया, गेट बंद कर दिया। तो भाई भी अब रेडी होके आ रहे हैं। ये डॉग खुला हुआ है भाई, बड़ा खतरनाक है और भौंके ही जा रहा है। देखो तो मैं दिखा, जैसे ही मैं गेट की तरफ आऊंगा और ये एकदम से आ जाएगा। डाबरमैन है, हो जा। ये रहा भाई। हाँ तो इससे खेल ले। भाई ये तो गुस्से में नहीं दे रहा, चीरा फाड़ी के लिए तैयार है। देखो भाई, ऐसे डॉग्स तो मुझे प्यारे लगते हैं, लेकिन वो बाहर तो भाई साहब मुझे चीर फाड़ करने के लिए रेडी था। है भाई डिडो। डिडो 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 हमारा बहुत प्यारा है भाई, मस्त है एकदम, मज़े में रहता है, अलग ही। क्यों डिडो? ये बड़े डिडो। ए खुजली। तो जी आज जो हमारे साथ बाइक जा रही है वो जा रही है निंजा, जिसको नहीं पता, कावासाकी निंजा ZX10R, जिसकी ऑन रोड प्राइस है भाई, वो कितने की है? 22 लाख। तो गाइज ये है हमारी निंजा कावासाकी ZX10R, जिसमें कि एक्रोपोविक सिस्टम लगा हुआ है, फुल सिस्टम। ये 2023 की लेटेस्ट है, सिर्फ 1 महीना पुरानी बाइक है। और भाई इतनी ज़बरदस्त बाइक है ना, एकदम किलर मशीन है ये। और आज इसको लेके चलते हैं, फिर देखते हैं। चलो। थोड़ा सा ये रही दिक्कत कि बारिश होने की वजह से ना मैं बना नहीं पाया, मतलब कुछ वीडियो बीच में, क्योंकि बारिश इतनी तेज़ होने लग गई थी कि वीडियो तो मैं शूट ही नहीं कर पाया। पर लेकिन जो भी है बहुत मज़ा आया। और वहाँ पर मैं ना, क्या हुआ कि मैंने रास्ता भूल गया, मैं एकदम गलत ट्रैक पे चढ़ गया। तो भाई वहाँ का तो पता ही है यू टर्न किधर है। तो मैं उन लोगों से जल्दी आ गया पहले ही, वो लोग अभी भी वहीं हैं, थोड़ी देर में वो भी आ जाएंगे, फिर आगे का देखते हैं क्या करते हैं। तो जी राइड आज की बहुत औसम रही, बहुत बढ़िया रही। लेकिन बस छोटी सी दिक्कत ये हो गई कि बारिश शुरू हो गई थी बीच में नोएडा में और जेवर की साइड भी। पर लेकिन बहुत ही औसम, बढ़िया, मज़ा आ गया। और हालत देख रहे हो कैसी हो रही है, पूरा पसीनों में और एकदम डर्ट। और हमारी धन्नो ये खड़ी, पीछे आपको दिखाता हूँ, पूरी गंदी हो गई, ये भी पूरी की पूरी गंदी हो गई भाई पीछे तक। मज़ा आ गया राइड करने में। टाइम भी काफ़ी हो गया और धूप भी निकल गई अब तो काफ़ी। ओके। तो भाई जिसको नहीं पता, वो मैं पहले भी इस बाइक के बारे में बता चुका हूँ और मैंने पब्लिक रिएक्शन भी बनाए थे इस बाइक को लेकर। तो ये है भाई कावासाकी निंजा G900 900, और जिसमें कि SC का वो लगा हुआ है, फुल सिस्टम एग्जॉस्ट। और इस बाइक के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ और मैंने खूब राइड करी है। और अगर जिसने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा, उसको क्लिक करना, आप सीधा उस वीडियो को देख देख लोगे। तो भाई ये है बाइक जो अभी मैं लेके गया था, जेवर तक की हमारी राइड थी। दूसरी वाली बाइक अभी पीछे ही है, वो अभी आ रही है। तो भाई थोड़ा मज़ा आ गया। तो ये थी हमारी राइड की जर्नी।